राम राम यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे आ सकते हैं? अच्छे ही होगे भैया। हमारे चैनल पर नए हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोग काम पे आए थे, हो रही है बारिश। बाथरूम था सारना करने के लिए, तब तक झमाझम बारिश होने लगी इधर। ये देख सकते हो आप लोग, वही सामने में बाथरूम है। इधर ग्राम मंगरौरा है ना, श्री मोर चौसार के बाजू में है। इधर ही हमारा काम था। बारिश के कारण काम हमारा रुक गया है। पूरा दीवार इसका गीला हो चुका है, इतना कि सीमेंट नहीं रुकेगा उसमें। बहुत ज़्यादा बारिश इधर है। किधर किधर आज बारिश है आप लोग कमेंट कीजिए।